तो नमस्कार, मैं आप लोगों के बीच हूँ। नाम लिखता हूँ परस साहू, रहने वाला कवर्धा का हूँ। कवर्धा फाइटर से जबरदस्त रिजल्ट हमारे सामने निकल कर आया है, जिसमें हम 40 साल से पुराना खांसी दमा अस्थमा का जबरदस्त रिजल्ट लिए। जो रिजल्ट लिए पहले हम उन्हीं के जुबानी सुनते हैं क्या क्या दिक्कत था और क्या क्या प्रोडक्ट है। सर आपके पिताजी हैं जी, क्या नाम लिखते हो सर? रामकिशन मेरावी जी। जी आपके पिताजी को क्या दिक्कत था? श्वास की प्रॉब्लम। कितने दिन से था दिक्कत आपके पिताजी को? छोटे से उम्र में लगभग 2 साल, मतलब पैदा हुए तब से 2 साल के बाद, है ना? तो लगभग 40 साल हो गए खांसी को। जी। तो अभी कैसा है खांसी आपका पिताजी का दमा अस्थमा खांसी का दिक्कत? तो क्या क्या प्रोडक्ट आप क्या क्या दवाई चलाए? दोस्तों आप देख सकते हो हमारी इम्यूनो डाग, वायरल डाग और कफ डाग, साथ में पंच तुलसी, इन्हीं को आज चलाए है। और दूसरा महीना प्रोडक्ट चल रहा है इनका, और दूसरा महीना प्रोडक्ट चलने के बाद आज कहा जाए तो कितना आराम है आपके पिताजी को खांसी में? अभी तो आए नहीं। हाँ, तो आज कहा जाए तो ज़्यादा नहीं तो आप देख सकते 99% आराम है। अगर 1% खांसी अगर व्यक्ति को ना आए तो चल भी नहीं सकता। तो आज 99% हम 100% आज आप आराम कर चुके हैं हम 40 साल के खांसी में। तो हमारे पास जबरदस्त रिजल्ट है। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारे स्लीपियस के प्रोडक्ट में कितना जबरदस्त रिजल्ट है। तो मैं ये नहीं कहता कि आप लोग मेरा प्रोडक्ट यूज करो, सबसे पहले आप रिजल्ट देखो। आपको अगर दिक्कत है खांसी का और कोई भी दिक्कत है तो एक बार संपर्क कर सकते हो।